मुझे 12 घंटे के लिए एसएसपी बना दिया जाए। सुनो सुनो, अभी बताता हूँ मैं, अपने दिल की बात बताता हूँ मैं। 12 घंटे के लिए मुझे एसएसपी बना दिया था दिल्ली का। मैं राहुल खान को उठा लूंगा, तेजस्वी यादव को उठा लूंगा, समझ रहे हो, और अखिलेश यादव को उठा लूंगा, ममता बानो को उठा लूंगा, बानो को भी, सोनिया गांधी को, ओवैसी और खड़गे, इनको उठा के ना मैं इनका तामझाम में बांधूंगा इनको। इनसे इतनी नफरत क्यों है? देश में और भी तो नेता हैं, मोदी जी हैं, योगी जी हैं। देश में जितना भी अराजकता फैल रही है ना, जितनी भी गुंडागर्दी, आतंकवाद है, अराजकता है, ये इन्हीं खान से और इन्हीं गुंडों से है। मजा आया।